पटना में तो महिला, महिला अरे मैं बिहार में बिहार में मा, हम बता दे रहे हैं ये वाई समीकरण जो चलता था आर जे डी के वो नीतीश बाबू के चला महिला युवा समीकरण समझे और खोल के अगर जो वोट सेवन परसेंट बढ़ है बिहार का वो महिलाओं ने मान और सम्मान नीतीश कुमार को देने का काम किया है इसीलिए यहाँ पे राज्य सरकार को और इतना बहुत मिला है ये नीतीश कुमार का किया हुआ का से वोटिंग हुआ है और जिस ढंग से उत्साह था इस सरकार के प्रति आखिर होता क्यों नहीं एक तरफ नेतृत्व है लालू यादव राहुल गांधी तेजस्वी का जो प्रतीक है जेल और बेल के भ्रष्टाचार के जंगल राज के लूट खसोट के अपहरण के हत्या के और बिहार की जनता अमन चैन शांति के लिए वोट दिया है न्याय के साथ विकास के लिए वोट दिया है और इधर नेतृत्व है नीतीश कुमार नरेंद्र मोदी भले युवा ने नहीं देखा वो काल लेकिन उनके बुजुर्गों ने तो देखा है और ये जीत उसी की उसको भी स्वीकार करना पड़ेगा और ये बिहार के लिए दुर्भाग्य होगा जनता तो मैं कुछ नहीं कह सकता स्वागत करूंगा लेकिन बिहार के लिए दुर्भाग्य गिरिराज सिंह ने कहा है कि डे वन से ही ये तय था कि की सरकार नहीं बनेगी भ्रष्टाचारी उससे बड़ा भ्रष्टाचारी उस को है क्या चलिए ये तो कोई अप्रत्याशित नहीं है हम लोग तो पहले ही से कह रहे थे जिसमें फर्स्ट चुनाव हुआ छवम्बर ब... को और संपुष्ट हो गया ग्यारह को हम लोग ये जरूर कह रहे थे कि प्रचंड बहुमत से ही एन की सरकार बनेगी और नीतीश कुमार ही हमारे मुख्यमंत्री होंगे ये कोई नई बात तो नहीं उसी दिशा में हम लोग जा रहे हैं सार बढ़त बनाया हुआ है मैं ये नहीं कहूँगा कि ये जीत बीजेपी और जनता दल यू की है ये चुनाव आयोग की है एस आई आर की जीत और जब वोटर लिस्ट का शुद्धिकरण हुआ था एंड फाइनलाइज हुआ तो उसके बाद में भी लाखों हजारों गड़बड़ियाँ इंगित की गई थी लेकिन एक का जवाब चुनाव आयोग ने दिया नहीं और सीधा बदलाव की बयार बिहार में बह रही थी और दस बारह जगह तो आ, बीजेपी के जो विधायक कैंडिडेट थे उनको जनता ने भगाया तो फिर कैसे जीत रहे हैं तो मुझे तो एसआईआर की जीत लगती है तो आ तरफ जे रीते एनडीए હવે એકસો એસી થી વધુ જે રોઝાનો અંદર આગળ ચાલી રહ્યું છે બેઠક ઉપર ને તેને લઈને હવે એ જ ખુશી ને જશ્ન માહોલ અત્યારે જે એનડીએ સંબંધિત કાર્યાલયોની અંદર અત્યારે જોવા મળી રહ્યો છે ફટાકડા ફોડવામાં આવી રહ્યા છે મોળું મીઠું કરાવી રહ્યા આવ્યા છે તો સાથે સાથે કાર્યકરો માં એ ઉત્સાહ એ જોમ રહે પૂરા જનતા દેખ રહી હે પૂરે બિહાર જનતા દેખ રહી હે બિહાર કી જનતા ને ઠાન લિયા થા कि हमको विकास के साथ जाना है जंगल राज के साथ नहीं जाना है उसी का परिणाम है सबका साथ सबका विकास के नेतृत्व में एनडीए के नेतृत्व में हम लोगों ने चुनाव लड़ा है उसी का सुखद परिणाम और प्रचंड पर, बहुमत का परिणाम आज हम लोगों को देखने को मिल रहा है बिहार में તો આ જ દ્રશ્યો આપ જોઈ રહ્યા છો આ ઉજવણીના દ્રશ્યો છે કે જ્યાં આગળ અત્યારે કાર્યકરોની અંદર જે ઉત્સાહ ઉમંગ અને સાથે જ અત્યારે તમામ કાર્યકરો ફટાકડા ફોડી અને એકબીજાનું મોડું મીઠું કરાવી અને ઉજવણી કરી રહ્યા છે જેડીઓના કાર્યાલયના બહારના દ્રશ્યો છે તો સાથે સાથે જ બીજેપી કાર્યાલય ખાતે પણ એ જ પ્રકારે ઉત્સવ ઉજવણી કરવામાં આવી રહી છે અને સાથે સૌથી મોટી પાર્ટી બનીને બીજેપી અહીંયા ઉભરી આવી છે તો સાથે જેડીયુ પણ ત્યારબાદની સૌથી મોટી પાર્ટી કે જ્યાં અનેક બેઠકો તેમના ફાળે ગઈ છે ને આ વખતે સારું પ્રદર્શન જોવા મળ્યું છે